ਲਰਮਨ ਰਹੀਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਪਰਪਤਕਾਰ ਦੀ ਰਹਿਮਤਾਂ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇ ਨਿਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨੇ ਹੈ ਜੀ। ਫਾਈਨਲੀ ਸਵੇਰ ਦਾ ਨਾਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਕਰ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਕੂਲ। ਬੱਚੇ ਰੈਡੀ ਹੋ ਗਏ, ਨਾਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਇਹ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੀ ਕੰਡੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਤਰਨਾਕ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਲਹਾਲ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਦਿਲ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਾਨ ਰਿਹਾ ਕਿ ਐਸਾ ਕਰੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਆ ਕਰੇ, ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ। ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਅੱਜ ਮਿਸਤਰੀ ਆ ਕੇ ਲੱਗਣੇ ਨੇ ਔਰ ਮਿਸਤਰੀ ਲੱਗਣਾ ਜੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇਹ ਵਾਲਾ ਪਿੱਲਰ ਉਹਨੇ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਲਾ ਪਿੱਲਰ ਬਣਾਉਣਾ। ਹੁਣ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਤਜਵੀਜ਼ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਬੀਮ ਹੈ ਨਾ, ਦੋਵਾਂ ਪਿੱਲਰਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਬੀਮ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਲੈਂਟਰ ਨਾਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰੀਏ, ਨਾ ਕਿ ਪਿੱਲਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੈਂਟਰ ਜਦੋਂ ਪਾਏਗਾ ਨਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਬੀਮ ਪਾਏਗਾ ਤੇ ਉਹ ਲੈਂਟਰ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਹੋਏਗੀ, ਔਰ ਅਗਰ ਹੁਣ ਬੀਮ ਪਾਏਗਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਲੈਂਟਰ ਨਾਲ ਜੁਆਇਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਿਸਟਮ ਉਹਦਾ ਬਣਿਆ ਰਹੇਗਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਤੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਜੋ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਆਪਾਂ ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਪਿੱਲਰ ਤਾਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਪਿੱਲਰ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ ਖੜੇ ਕਰਨੇ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਬੀਮ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਵੇਖਾਂਗੇ। ਐਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ ਦੀਵਾਰ ਉੱਤੇ ਔਰ ਇਹ ਗੈਲਰੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਰੱਖ ਲਈ ਤੇ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦ ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਬਣਿਆ ਰਹੇਗਾ। ਆਜ਼ਾਦ ਪਰਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਪਰਲੇ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਰੋਸ਼ਨਦਾਨ ਜਿਹਾ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਇਧਰੋਂ ਇਹਦੀ ਬਾਰੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਛੱਤ ਆ ਜਾਏਗੀ ਲੈਂਟਰ ਦੀ। ਆਪ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਰੱਖੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗੈਲਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਹੈ ਕਿਚਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਅਗਰ ਇੱਧਰ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਰੱਖੀ ਤੇ ਇਹ ਫਿਰ ਆਜ਼ਾਦ ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋਏਗੀ। ਆਪੇ ਆਣ ਆਪੇ ਜਾਣ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਾਬੰਦ ਨਹੀਂ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਾਹਰ ਹੀ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਗੋਲ ਆਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਬਾਲੇ ਸ਼ਾਲੇ ਲਾਉਣ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਸਤਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅੰਦਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦਾ ਬਣੇ ਜਾਂ ਨਾ ਬਣੇ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਬਾਹਰ ਹੀ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਸ਼ਾਮ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲਿਆਉਣੀ ਕਰਨੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸੌ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੱਕ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਮੇਰਾ ਅੰਦਰ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਔਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਾਹਰ ਪੈਦਲ ਭਜਦਾ ਫਿਰਾਂ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਬਾਹਰ ਹੀ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਮਿਸਤਰੀ ਭਾਈ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਪਿੱਲਰਾਂ ਦੀ ਕਾਲਬ ਕਰਨਗੇ, ਕਾਲਬ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੋ ਕਰਨਗੇ ਔਰ ਪਿੱਲਰ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉੱਤੇ ਬਣਾਉਣਗੇ। ਮੈਂ ਲਾਣਾ ਜੀ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ, ਫਿਲਹਾਲ ਬੇਗਮ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸਮਾਨ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਵੇਟ ਲਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ, ਕਿਦੇ ਹੋ? ਐ ਥੱਲੂ ਆ ਚੁੱਕਲਾ ਚੁੱਲੇ ਵਾਲਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਜਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਪੈਪ ਲੈ ਕੇ ਉੱਤੇ ਚੜਨ ਲੱਗਾ। ਉਹ ਸੀ ਗੱਡੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਅੱਗੇ ਹੁੰਗੇ ਇਹ ਤੰਨਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਣੀ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਸਵੇਰ ਸਵੇਰ ਆ ਕੇ ਕਰ ਲੈਂਗੇ ਤੇ ਕੰਨਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੇਖ। ਕੱਢ ਲੈਣਾ ਸੀ ਹੁਣ ਇਹ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਹੈ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬਰੀਕ ਲੱਗਿਆ। ਹਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਚਣਗੇ ਨਾ ਮਿਸਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਬਚਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਸਤਰੀ ਵੀ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾਣੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਠੇਕੇਦਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਠੇਕੇਦਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਦਿਹਾੜੀ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਤਲਬ ਪੈਸਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਦਿਹਾੜੀਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸਤਰੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਕੰਮ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸਲੋ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਫਿਰ ਵੀ ਠੇਕੇਦਾਰ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦਾ। ਉਹਦੀ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਕੁਝ ਬਚਾਉਣਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਸਮਾਨ ਵੀ ਸਾਰਾ ਇਹਨੇ ਆਪਣਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ ਇਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਦਿਹਾੜੀ ਦੇਣੀ ਹੁੰਦੀ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਠੇਕਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਜੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਉਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਪਾਣੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪਾਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਾਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਾਈ ਨਾ ਕਰੀਏ ਤੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਇੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੁਖਤਾ ਜਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੱਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਔਰ ਅਗਰ ਪੱਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਤੇ ਇਹ ਫਿਰ 4 ਦਿਨ ਖਾਲੀ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ ਲੈਂਟਰ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਸ਼ੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੈਂਟਰ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਵੇ ਆ ਤੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਖੜੀਆਂ ਰਹਿਣ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਕਿਆ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 4-5 ਦਿਨ 6 ਦਿਨ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਮਤਲਬ ਸੁਬਾ ਸ਼ਾਮ ਲਾਜ਼ਮਨ ਦੇਣਾ। ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਚੜ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਡਰ ਬੜਾ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਦੀਵਾਰਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਚੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਖਤਰਨਾਕ ਮਤਲਬ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਵੈਸੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਉੱਚਾਈ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਡਰ ਲੱਗਦਾ, ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗਦਾ ਡਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਛੱਤ ਵੀ ਉੱਚੀ 'ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਹੋਵਾਂ ਨਾ ਤਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਮੈਂ ਡਿੱਗ ਪੈਣਾ ਵਾਂ। ਲਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਜੀ ਉੱਤੇ ਔਰ ਬਿਜਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਬੰਦ ਔਰ ਪਾਣੀ ਟੈਂਕੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਉਹਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਪੈਪ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਟੈਂਕੀ ਵਾਲਾ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਥੱਲੋਂ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਅਗਰ ਮਾਰੀਏ ਨਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਇੰਨਾ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉੱਤੇ ਟੌਪ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਲੱਗੇ, ਤਾਂ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਉੱਤਰ ਆਇਆ, ਜਦੋਂ ਬਿਜਲੀ ਆਏਗੀ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲਾਵਾਂਗਾ ਪਾਣੀ। ਪੈਪ ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹਾਲੇ, ਜਿਵੇਂ ਬਿਜਲੀ ਆਏਗੀ ਨਾ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਚਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਲੇ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣਾ,
ਉਹ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਦੀਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬਾਹਰ ਤੱਕ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਪਾਣੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਲੇ ਲਾਉਣਾ ਵਾ। ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ, ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ? ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ, ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ, ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ। ਉੱਠ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ, ਉੱਠੀ ਬੋ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਓ। नींदे पूरे हो गए? ओ अले सुस्तियां हैं ना, अले सुस्तियां ना, सुस्तियां हैं अभी, सुस्ती है। हाँ अच्छा, चलो इधर बैठ जाते हैं। अच्छे अलहमदुल्ला, बिजली भी वापस आ गई हुई है जी, और बाई भी आ गए ने, और अपना जरा ना गो करते पे ने पिलर की। इधर उन्होंने बाला जरा ना बन लिया होया, और इधर बाला जरा ना वो बनते पे ने, और ये उत्ते जरा ना जी रखन गए ये गाडर दोवे, क्योंकि फटे जड़े ना वो एडे लम्बे होने नहीं, तो गाडर ही काम देने ने, तो एक गाडर व्डा है, एक गाडर छोटा है, उस हिसाब की जी ना वो गो करते पे ने, ताकि गो के उत्ते जरा ने गाडर दोवे रखी जावन, तो वेखो हूँ किस तरह करते हैं, क्योंकि गाडर जड़े ना वो इको जो साइज के नहीं हैं, एक छोटा है एक बड़ा है। और ए सुबह सुबह माना बिल्ला उठा जी मेरे नाल, बल्कि मेरे तो बाद उठा ना। हाँ, और ये हूँ मेरी गोदी चू नहीं लाता पे, क्योंकि मैं वो पानी भी लाना उत्ते दीवारों से चढ़ के, और ये कह रही है कि मैनू चुकी फिर, और मैनू चाह के लई बत, और बेगम साहब जी है जी वो घर के काम हाले किरती पी है जी। हो गया माशाल्लाह स्टार्ट, और मैं लैन गया हुआ सी जी सरिए, क्योंकि पिलर सरिए ऐड करने लो भाई जान। आ लो जी दो खोल के उधर दे दो, मैं तार भी थोड़ी जी नाल लें जी, उसे चंगी तरह जी ना दूसरे सरिए वाल दिया जी। है 13 फुट का साढ़े को बीम लगना है ना जी, वो मैं बनवाण वास्ते आया मैं भाई को इतने सरिया वाली दुकान से, और यासिन भाई ने इन्होंने को 13.5 फुट का बीम बनवा पा, लेकिन बनवा रहा वा उधारा, क्योंकि बजट हा नहीं ना, इस वजह तो फिर पैसे हैं लेट, नैक्सट पेमेंट जी है लेट है, तो वो कुछ दिन का जरा टाइम लिया बीम, मैं क्या लाजमी आओ हूँ छड़ दिता ना, तो फिर वो बहुत मुश्किल हो जाना, और दूसरा जड़िया दीवारा सारिया खड़िया कीतिया ना उन्होंने आपस में जी ना वो जोड़ नहीं पैने, तो उन्होंने अगर वो जोड़ ना पवन या जॉइंट ना होना होवन, तो वो खतरा है डिगन का, हवा तेज चलती है या कोई हनेरी शनेरी आ जाती, तो इस वजह तो मैं क्या भी जरा लाजमी रखवा लीए, तो वो हूँ मैं बनवाण आया, तो बाई भी कह रहे कि पिछले टाइम जरा तुम मिलेगा, बहरहाल ये हूँ तुम लगोगे तो पिछला टाइम बनेगा ना, इवें। चलो जी ठीक हो गया, चंगा जी, सलाम अलैकुम। तो 4-5 बजे तो पहले पहले उन्हें छुट्टी करनी है, तो तकरीबन 4 बजे तो पहले पहले जो सू बीम मिल जाए, वो कल कर ले सन बराई, वो घंटे कर ले सन, तो घंटा ये भी उन्होंने बराई का मिलना चाहिए, फिर वो छड़ ना जावन, तो कल तेना रख देना। बीम तो दिया है जी आर्डर मैं, क्यों आशम पे, लेकिन उधारा बनवा रहे हैं, कैसी गल है। मैं क्या यार मेरे ठेकेदार का जरा बजट ना आउट हो जाए, ना हो फिर मैं इन कारा करता पता है, ये अपना आज अज हो जाए सारा काम, या कल की दिहाड़ी कोई है अपना तो ना कर यार। अच्छा हाँ, चलो कोशिश करी ना अज ही, कल है चलो, पिछले टाइम कोई अद्धा घंटा लेट भी हो जाए तो चलो बराई अगर हो जाए तो कालब शालब तो हो जाए ना। चलो अलहमदुल्ला जी, कम जरा जारी सारी है, और पिलर माशाल्लाह जरा दोवें तकरीबन बने खड़े ने, थोड़ा थोड़ा उत्ते ना एक एक रद्दा होर रहा, और उस तो बाद फिर इन्हें कालब करेंगे, और फिर उस तो बाद जरा बीम फिल होएगा। बालों की छुट्टी हो गई स्कूल, 10 मिनट रहते ने छुट्टी दे, ते मैं जा रहा वहां उधर, क्योंकि बच्चों फिर इंतजार करना पैंदा अगर लेट हो जावा, तो बहरहाल मैं अज तक लेट होया तो नहीं, और अगर लेट हो जावा तो नाल दे हमसाया जिहड़ा ना वो पहुँच जाता है, वो फिर उत्थे या तो 2 मिनट वेट कर लैंदा, बच्चों को खड़े रहिंदे ने, मैं रस्ते च होवां तां, ते जे अगर ना टाइम होवे तो फिर वह बच्चों नूं लै भी आंदा, बाज़ुकात कदी ज़्यादा लेट हो जावां तो फिर वह लै भी आंदा, इसलिए तू इन्नी ज़्यादा कोई परेशानी मैनूं नहीं बनदी, अगर 2-4 मिनट का मैं अगे पिछे होवां टाइम तू, तो वह फिर मैनूं फोन करता है कि बच्चे मैं कहना वा कि मैं आ रहा वा, वो कहते चलो आ जा फिर रल के चलने, तो फिर वो उन्नी देर उत्थे बच्चों के कोल खलो जाते, क्योंकि उधर 2 बच्चे जाते हैं, मेरे भी 2 बच्चे जाते हैं इको स्कूल के, मतलब कुड़ियों वाले स्कूल दोवें कुड़ियां और मुंडे वाले स्कूल दोवें मुंडे इकट्ठे ही तकरीबन जो पढ़ते हैं, इस वजह तू दिक्कत कोई नहीं होंगी,
लेकिन फिर भी मैं टाइम ते जाना वा ताकि जाके टाइम नाल जिहड़ा ना बच्चे नूं रिसीव करिए गेट तो बाद निकल के परेशान ना हो। बच्चे नूं मैं लै लिया उठा वाले बेले भी जिहड़े ना अजकल बाहर निकले हुए चराइया चराइया जिहड़ियां ना क्योंकि अजकल चारा बड़ा घट हुंदा है ना ते जानवरां नूं चराई जिहड़ी है ना वो चाहीदी हुंदी है बाहर लैके आना पैंदा उहनां नूं और चराई करवांदे ने ताकि खुराक जिहड़ी है ना वो पूरी हो जाए क्योंकि अजकल चारा बहुत घट हुंदा है। हाँ जी अलहमदुल्ला इनकी जी है ना जी शटरिंग जी हुई है ना वो उतारते पे ने और यह तो हाले एक दो दिन होर लगेगी लेकिन यह हाली जी है ना ये उतरती पी है सही उतरिया बीम नहीं सही निकलिया माशाल्लाह सोना ना गुरु बाहर इतने आया दो मिनट इतने बैठा हुआ बिलाल जड़ा ना मेरे पीछे पीछे है क्या चीज चाहिए अभी आपको जी वो दो किताबें लेनी और बाकी क्या उसका नाम है किताबें जल्द भी करानी मेरी। अच्छा जल्द कौन सी वाली करानी जो स्कूल से मिली है अच्छा वहाँ से कितनी मिली है वहाँ से पहले मिली थी दो और एक अब मिली है तो कितनी टोटल तीन है तीनों को जल्द करवाना है नहीं एक करवा लिया था एक जल्द करवानी है दो नहीं लेनी है। हाँ। अच्छा चलो ठीक अच्छा थोड़ी देर खेलो फिर चलते हैं वो थोड़ा काम हो जाए तो फिर चलते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जी मिस्त्री भाई जड़े ना वो अपने यहाँ काम जड़े ना वो कंप्लीट की थी खले ने फिलहाल गो जड़ी है ना उन्होंने ला ली हुई है दरवाजा तो साढ़ा उन्होंने वैसे बंद कर छड़िया आन जान का साड़ा रस्ता जड़ा है ना वो बिल्कुल ही करी हूँ कोई वड्डी चीज़ के अंदर नहीं जा सकती मोटरसाइकिल तो साड़ा छोटा गेट जड़ा है ना मतलब जी असी बारी बनवाई है गेट के बच्चों भी लंघ जाएगा ए फिलहाल लेकिन मेन गेट जड़ा ना असं उन्नी देर नहीं खोल सकते जिनी देर है उतला जड़ा ना लेंटर होने पाते पे ना जरा उ बीम पाना है वो जिनी देर उतरेगा नहीं आला सारा सिस्टम इतों खुलेगा नहीं ना उन्नी देर असं गेट जड़ा ना वो नहीं खोल सकते फिलहाल ये आला उत्ते जड़ा ना उन्हें बनता पाया इहदी हुण तैयारी जिहड़ी ना चल रही है बड़ा ही खतरनाक तरीन जिहड़ा ना जी ये काम है इन्नी बुलंदी ते गार्डन नूं लै के जाना भी और इन्ना इस तरह की मुख्तलिफ जगह भी कोई नहीं जिथे खलो के काम करते पे ना तो बड़ा ही मुश्किल है इस तरह का काम करना लेकिन फिर पेट की खातर सारे काम ही करने पैंदे ने मतलब हौले भारे जिस तरह के भी होवन फिर औखा भी होना पैंदा सौखा भी होना पैंदा ते कदर करनी चाहिए ये मजदूर की क्योंकि मजदूर का जितना हार्ड काम है ना होर किसी भी बंदे का काम नहीं है असं भी करके वेखिया ने मजदूरियाँ तो बड़ा ही हार्ड काम है मजदूर का क्योंकि कभी कभी काम बहुत सौखा आ जाता कभी कभी इन्ना औखा काम आता है कि बंदे की जी सोच भी काम करना छड़ जाती कि यार इन्हू मैं किस तरह कराँगा लेकिन फिर जरा बंदा करता पा हों काम उनकी बॉडी जी है ना वो मतलब एक तरह की जिस तरह आदि हो जाती है ना इस चीज़ की फिर उन्होंने इन्ना ज़्यादा फील नहीं होता इस तरह का काम लेकिन वेखने वाले बहुत ज्यादा मतलब लग रहा होता है बहुत ज्यादा हार्ड। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह टाइम हो गया जी चाह का तीन कप चाय आए हाय है अज का काम भी जड़ा ना जी हो गया पूरा ड्यूटी होगी खत्म मतलब पांच तो उत्ते टाइम हो गया उत्ते जड़ा ना बीम की सैटिंग हो गई हुई है लेकिन हूँ सुबह इन रोकां ला के सैडा तो और उस तो बाद इन जी ना बुराई शुरू करेंगे थले फटिया छटिया जी सारिया रखीज गई ने और हूँ वो अपनी जान की तैयारी करते पे ने समान कुछ समेट रहे हैं कुछ लगा रहेगा कुछ समेट जाते हैं बाकी समान जड़ा ना सारा खड़ा रहेगा इसे तरह गोश हो जी लगी हुई ना बाले शाले एवं खड़े रहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह कल भी साडा जिहड़ा ना जी सुबह आके हुण इहनूं मजीद अग्गे करनगे और उस तो बाद इहदा फिर काम भी शुरू करनगे मैं हुण पानी लाउण लगा दीवारां नूं क्योंकि सुबह भी कोई लगा बिजली चली गई और उस तो बाद फिर टाइम ही कोई नहीं बनिया तो हुण जिहड़ा ना पानी लाउणा लेकिन उस तो पहले बिलाल दे कुछ बाजार दा काम है वह कर लवे क्योंकि फिर शाम हो जानी तो दुकानां जिहड़ियां ना हो जाणियां ने बंद क्योंकि इत्थे घंटा डेढ़ लग जाणा मैनूं पानी लाउंदे नूं दुकानां बंद हो गईआं ना तो फिर सारा मसला जिहड़ा ना खराब हो जाणा सुबह नूं डांट पैनी है फिर स्कूल चो तो पहले उन्हें जो किताबों वाला मसला जोड़ा ना वो सैट कर लें और उस तो बाद फिर बाकी सारे काम करेंगे। हाँ जी मियाँ साहब जो ना तो गए जी शहर है क्योंकि बिलाल जो ना किताबा लैनिया ने लैन वास्ते तो मैं जो बना लगी जी सालन दिन जोड़ा ने बिल्कुल जो लत्थन आला है जी लत्थन ही बिल्कुल सारा लेकिन लत्थन आला है इस टाइम जो ना ये देखे बदल जेड़े वो बने हुए काफी जी बदल बनया खोता है झाड़ा है हो सकता है बारिश आ जाए मौसम जो खराब होया खोता है तो मैं जी हम बना लगी जी सालन गंढे जड़े वो मैं कट के रख लेने और लसन अदरक जड़ा ना वो भी छिल के रख लिया आलू जड़े ना वो छिल के नमक ला दिता है क्योंकि आलू के ना जो बादी पानी पुनी होता ना वो काफी निकल जाता है जिंद निकलता रहा है इस वास्ते और दाल जी ने मैं दबो के रख दी है हूं जो जी सब तो पहले जी हांडी
ਹਾਂਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕਿੰਨੇ ਤਰਫ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਂਡੀ ਮੇਰੀ ਧੋਤੀ ਧੋ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਪਾਣੀ ਹੈਗਾ ਪਾਣੀ ਨੇ ਜੀ ਥੱਲੇ ਸਾਰਾ ਨਿਚੋੜ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿਲੰਡਰ ਚਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਚੁੱਲ੍ਹਾ और गंढा जो भी मैं प्याज कट के दो रखा हांडी तो जी जी मैं बनानी सी चुल्हे ते और मेरा चुल्हा प्याग गला उन्दे ते लेकिन बालन जी ना काफी कमती हुई खलोती है राती सुबह तुसी वेखे होना जी इंगड़ियां जड़ियां ना कंडिया ही मैं लाए क्योंकि इत्थे मैनूं कल कंडा भी लग गया है ते हुण मैं चल रोटियां उन्हां ते बना लवां ते और सालन जणे ते बनाउने क्योंकि मीए साहब ना कल 2 किलो जिहड़े सिलेंडर विच भरा के लै आंदा है मैं चल हुण तां सालन बना लैणे सुबह फिर इन्हां लकड़ां दा कोई वेखांगे ते और लकड़ां ते जिहड़ा ना हांडी रोटी दा करांगे क्योंकि सिलेंडर काफी महंगा है गैस ते फिर ना भराया नहीं जांदा रोज़ रोज़ क्योंकि कल 2 किलो लैके आए ने बरात ते 600 रुपए का काफी महंगा होया इस वास्ते मैं चल हुण ना मजबूरी है हुण ते जिहड़ा सिलेंडर सालन ने इत्थे बनाने और इस तों अगे जिहड़ा ना फिर मैं उहदे बनावांगी जी जिहड़ा जी मेरा पिया जी फ्रिज च चुक लैंदे आ जी सब तो पहले जाना जी घी डाल लेने और मेरा चम्मच ये जी चम्मच धो के भांडे में रखनी है लेकिन फिर भी जो ना जी पानी ना अच्छी तरह हल कर लें खाल के फिर जो ना पाने घ्यो घ्यो भी मुका पे मैं लगता है कि अज के जरा सालन बने ना मीए सन मैं आख्या भी नहीं कि घ्यो लैके पे चल फिर जी सालन तो बन गया सी लाने और घ्यो गर्म होते तक ना लसन और हद जनू मैं पेस्ट बना लें जी कुट के डोरी दो के रखी हुई है जी और डंडा ये जी नमक 1 चम्मच और ये जी काली मिर्च तड़का जरा जी मेरा बिल्कुल तैयार हो गया है देखे माशाल्लाह और हम पा दाल जी भी मैं धो के रख ली हुई अच्छी तरह तरह दाल पा लें और आलू जी भी मैं धो के रख ले हुए हैं पा देने जी और हम इन्हें थोड़ी देर इन्हें तकना ला देनी है क्योंकि ना इन्हें अपने पानी तरह जरा हो गया फिर बाद जो अच्छी तरह भुन के फिर मैं पानी लग सा ऐसे जी आटे वास्ते पानी वो ले लें आटा छानना भी है और गुन्ना भी है क्योंकि जी फैजा है ना मैं थले बैग गुन्ना हां जी मैं सब बुला रहा पर केड़ी जगह हां जी ओए फैजू चल इधर आओ उठो माशाल्लाह सलन माशाल्लाह जी तड़के तो हो गया बोली माशाल्लाह बहुत अच्छी जी ना जी लागी हुई है क्योंकि दाल और आलू जो इतना पानी नहीं छड़ते
जितनी दूसरी सब्जी छड़ दिया ने। इस वक्त जरा जी भुनी बिल्कुल तैयार हो गई और हम थोड़ी देर भुन के ला देने जी पानी। पानी जरा थोड़ा ज्यादा लाया क्योंकि दाल जी पानी ज्यादा छिकदी इस वास्ते। और हम ला देने जी ढक्कन। और हमने तकरीबन 15-20 मिनट देना छड़ दें तो सारा जन छा तैयार होया। सालन तैयार होने तो पहले जी आटा गोल लें और रोटियां बनावेंगी उस चूल्हे ते। हाँ जी हाँ मेरे साहब जो उत्ते चले गए लते ने और डर मेनू आ रहा थोड़े तो पानी लाना भी जरूरी है। तकरीबन 4-5 दीवारा पानी गलाक लाना पौना लेकिन जो चढ़ते काफी डर आवन लग पा क्योंकि दीवार काफी उची है उत्ते खड़ोक जरा पानी ला भी दिया क्योंकि थले तो फिर पानी उत्ते पहुंच नहीं सकता। उधर सालन मेरा जरा तैयार होंगे पे और आटा जल्दी जल्दी तैयार कर लें। नवा आटा है थोड़ी देर बाद जरा गुनना पैंता क्योंकि ज्यादा देर नहीं लेंदा। इस वास्ते मैं पूरे टाइम ते आटा गुननी है क्योंकि पहले गुन के रख देना तो रोटी जी बिल्कुल भी ठीक सही नहीं पकती। हाँ जी अलहमदुलिल्लाह आटा जरा मेरा जी गुन गया होया और पौना जरा मैं उसे देख के लाता क्योंकि गर्मी है ना सुक्का पौना ला भी देखता आटा नाल लग जाता पौने दे और तुम नंबर पर जरा आटा जरा ठंडा ले जाता इस वास्ते और जरा ना आप के रख दें जी साइड पर और उत्ते ला दें जी छाबी इस तरह आटा जरा जी साइड पर कर दिता है और बर्तन चुक के धो लें। सालन मेरा जरा तकरीबन तैयार होया खता तकरीबन 2-5 मिनट जो बस ने लैने ने और अग थोड़ी जी बिल्कुल स्लो कर दें क्योंकि पानी सालन माशाल्लाह हम बिल्कुल रेडी होया खलोता है तैयार। और उस तो पहले जरा जी सालन होने तिकर मैं लेने जाने जी उस चूल्हे ते और मचा लेने जी अग। माशाल्लाह अलहमदुलिल्लाह सालन जरा जी माशाल्लाह मेरा बिल्कुल तैयार हो गया है। देखिए लोग कैसे आ रहे और हम जरा जी मैं चूल्हे ते आग जड़ी नो मैं जला दी है और तवा चुक के ला जाने जी आग जड़ी ने फिलहाल जी मेरी जल गई हुई है जी कपड़े भी मिलाया क्योंकि कुछ ना इस तरह जी ना लकड़ा जी मेरे को जी मैं थोड़ी विखा नहीं सकी चुके लगे कि जी देखे कंडे देने ना काफी उत्ते आएंगे खतरनाक लकड़ा जी बालन ते और जी आग जड़ी ने माशाल्लाह जल गई हुई है और तवा रखने जी उत्ते। हाँ जी क्या अच्छा चलाते हैं और तवा जी ने रख दिता जी फिलहाल गर्म हो जाता है होने तिकर उतर आटा घी और अपनी पीढ़ी इतने ला लें जी सब तो पहले जी ने पीढ़ी अपनी मैं रख लें फैजा का मूहरा रख लें जी साइड से और अपनी पीढ़ी जी ने इतने ला दें दूसरा डब्बा भी पाने क्योंकि आग जी ने मचे और जल्दी जल्दी जी निकलन लग जाए और उस तो बाद चुक लें जी आटा और छाबियाँ है जी पौना मेरा जी तवा साफ करने वाला और है गए जी छाबियाँ आटा बिस्मिल्लाह रख दें रोटियां पका जा क्योंकि मैं थोड़ा जा हाथ ना ला के रोटी पकानी थोड़ा पता है कि मैं सुके आटे रोटी है ना वह बिल्कुल भी नहीं पकाती और ना ही मिठ पकी जाती जी मेरी जान फैजा मुझे बुला रही किधर मेरी जान छोटी जी। हां जी बोलो ये क्या है अच्छा काके लाने ने अच्छा चलाते हैं जी मेरे म्यों देखने ने
अच्छा माशाल्लाह मेरा पारा बट्टा छो ना मर अच्छा माऊ वेखने ने ते पक्का तो चलाक बो गर्मी नहीं लगती पई पक्का चला ले मेरी जान ऐसे ये पक्का चल गया मेरे बेटे की वाह लगेगी मिट्टी मिट्टी ठंडी बात मिट्टी कोई गमनी बहुत ज्यादा है ठीक है ना म्याऊ वेखने ने ऐजा और फैजा दोवें भैन जी इतनी खेल रही ने मैं तुम खेलो क्योंकि इन्हें फैजा फिर तंग कर दिए मैं रोटियां नहीं बना देनी है और मियाँ साहब जो ना हाली तक पानी लाए जा रहे हैं मतलब पिछली दीवार ले जाना पानी लगे पे पिछली दीवार लेकर नज़र नहीं आ रहे तो मोहम्मद बिलाल जरा जी वो मैं दिखावा तो थानू की कर रहा जी मोहम्मद बिलाल माशाल्लाह जरा जी अपना काम लिखता पाया मेरा बेटा जरा माशाल्लाह काम लिखता पाया जी अच्छा पहला बचा हुआ बेटे का ठीक हो गया जी और पखा ला के बैठा है क्योंकि इन्हें गर्मी काफ़ी अंदर है जी और मैं जरा जी इन्हें सारे वास्ते जरा जी खाने पीने का कर रही हाँ इंतजाम कि माशाल्लाह सारा मेरा बिल्कुल तैयार हो गया और हवा मेरा जरा गर्म हो गया अग माशाल्लाह काफ़ी जल्दी पिए और सब तो पहले जरा नहीं रोटियां बनानी क्योंकि रोटियां बना लिया मैं बिल्कुल भी नहीं खा सकती क्योंकि मेरे को कैमरा जरा फिर फड़ा नहीं होना तो रोटी पका के इंशाल्लाह जरूर भी खावा माशाल्लाह तो पहले पहले रोटी जी मैं मेरी तवे तो जी आ गई हुई है और दूसरा जरा पेड़ा ने वो मैं करके रख लिया है और जिमें जी रोटी पहली पकेगी तो दूसरी इंशाल्लाह जरा जल्दी जल्दी रोटियां जी तैयार हो जाने क्योंकि तवा जरा काफ़ी गर्म हो गया और आग जी माशाल्लाह काफ़ी अच्छी जी मछली पी है अगर कंडे करने भी जरा अगर बड़ी मुश्किल है जी मैं हैली लकड़ जी उत्ते रखी हुई कि इन डिंगरियां ना मैं अगे करा क्योंकि सुबह मैं ना हाथ ना अगर कीती ना तो मैंने जरा कंडा लग गया है इस वास्ते हैली लकड़ मैं ना कोल इस वास्ते रखी हुई है कि इस तरह जरा इन्हें अगे कर देव जी लकड़ा कंडे जरा अग बड़ी तेज़ होकर लग रही है जी हाँ जी तो माशाल्लाह जी पहली पहली रोटी जी मेरी तैयार हो गई है और रख के ना इस तरह छाबी च रख के ना और पौने जरा राब के रखने हैं क्योंकि रोटी ठंडी ना हो असी क्योंकि सारे ने आना है तो फिर रोटी खाई ने कट्ठे बह के मियाँ साहब तुम देखो तो आओ खड़े हैं जी हाली तीन दीवार दे आ जाओ थले हम बस कर दो हाँ जी क्योंकि रोटी तैयार हो गई है ठीक हो गया अलहमदुलिल्लाह पानी ला के ना हूं मैं हेठा आ गया वा और हुण जिहड़ा ना रोटी भी खाने हैं मुँह हाथ धो लवां पहले उस तो बाद रोटी जिहड़ी है ना माशाल्लाह पक्की खली है रोटी भी खाने हैं किन्नी रोटी रह गई ना बाकी बस दो तीन रह गई चलो पका लो एक बार फिर इकट्ठे बह के खावांगे तो मुँह हाथ धो लैने जी वीडियो भी काफी लंबी हो गई होनी है वीडियो भी इत्थे खत्म करने मिलते हैं तुहानू अगली वीडियो एक अच्छी जी प्यारी जी यूनीक जी और कल आखिरी जिहड़ा ना कम होना साडा और उस तो बाद मिस्त्री दी हो जानी है छुट्टी तो फिर उस तो बाद साफ सफाइया तो फिर एक इहनू स्टिल कर देना पानी वैसे सानू दो चार दिन लाना पैना है लगातार सुबह शाम दो टाइम जरा ना पानी इन्हू लाना है और उस तो बाद फिर तकरीबन इन्हू छड़ देंगे तो फिर अल्लाह के हुक्म नाल जो लेंटर पावांगे ना तो उस तो बाद फिर बाकी का काम जरा ना वो इस तू इलावा लेंटर तो बाद करवावांगे जितना भी बाकी का काम है सारा लेंटर तो बाद करवावांगे हाँ जी है जा चलो बाय बाय कर दो वीडियो खत्म करें बाय बाय इधर मेरी तरफ बाय बाय मिलने हैं जी एक अच्छी जी प्यारी जी यूनिक जी और मिठी जी वीडियो लेके सुबह हाजिर होवांगे सफदर सैन तो पूरी फैमिली तो याद अपना बहुत सारा ख्याल रखना दुआ में याद रखना पांडा बन बन प्यार अल्लाह हाफिज़।